आप सभी लोगों का फौजी बाबा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तंत्र मंत्र टोटके और पूजन विधियों से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बगल में घंटी के निशान को दबाएं सबसे पहले हमारा वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक ऐसा गंडा या ताबीज जिसे धारण करते ही आपका बुखार चला जाएगा। वर्तमान समय में चारों तरफ वायरल बुखार फैल रहा है। अगर आप ये गंडा या ताबीज धारण करेंगे तो आपको बुखार नहीं आएगा और अगर आ रहा है तो वह उतर जाएगा और दोबारा बुखार नहीं आएगा। आप अपने घर में प्रत्येक सदस्य को यह गंडा बांध करके बुखार से बचा सकते हैं। इस गंडे को बनाने की विधि बताने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ और ज़रूरतमंदों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर तंत्र मंत्र और विभिन्न रोगों का मंत्रों से इलाज से संबंधित बहुत सारी वीडियो अपलोड कर दी गई हैं और भी बहुत सारी वीडियो आगे चल के अपलोड की जाएंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की विधि। विधि है, रविवार के दिन सफ़ेद धतूरे को लाकर के पुरुष के दाएं अर्थात राइट हैंड पर और स्त्री के बाएं हाथ अर्थात लेफ्ट हैंड की बाजू पर बांध दें तो एक ही दिन में बुखार चला जाएगा और आगे बुखार नहीं आएगा। इसके साथ ही इसको पहले से ही धारण करने से आपको बुखार आने वाले दिनों में जैसे वायरल फैलता है उस समय आपको बुखार नहीं आएगा। तो आप इस गंडे को अर्थात ताबीज़ को एक बार ज़रूर उपयोग करें, आपको अवश्य लाभ होगा। तो दोस्तों, ये था एक हमारा बहुत ही चमत्कारी और प्रभावी गंडा जिसके प्रभाव से आप बुखार से बच सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें ईमेल कर सकते हैं। और अगर आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें ईमेल कीजिए। हमारा ईमेल आईडी है faujiBaba@gmail.com। आपकी समस्या के ऊपर एक वीडियो बना करके आपको निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा, जिसको देख करके घर बैठे आप अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। धन्यवाद।